जापान में लोगों को अकेले खाने खाने का बहुत शौक है, तो मैं भी ये ट्राई करने चला आया। तो आइडिया बहुत ही सिंपल है। मेनू में से अपना ऑप्शन चूज़ कीजिए और फिर आपको एक लीफलेट दिया जाएगा जिसमें अपने पसंद के स्पाइसेस और कैसे कुक करना है वो भी बता सकते हैं। उसके बाद 1 घंटे के लिए लाइन में लगे रहिए। उसके बाद आपको एक खोपचा दिया जाएगा। उस खोपचे के अंदर से एक हाथ निकलेगा जो आपको खाना सर्व करेगा। ना आप किसी से बातचीत करेंगे, ना आप किसी से पूछेंगे। बट आइडिया बहुत सिंपल है, आपको अपना खाना किसी के साथ शेयर नहीं करना। तो मेरे लिए तो ये परफेक्ट हुआ ना।